हेलो भाई लोग, भाई लोग ये है स्किप मत सैमसंग का करना भाई, इन्वर्टर प्लीज़ डबल भाई डोर स्किप फ्रिज मत का करना भाई। पीसीबी। मैं कितना दिन से और वीडियो इसमें डाल रहा प्रॉब्लम हूँ आ रहा है लेकिन कि सिर्फ मतलब तीन नीचे चार का व्यूज़ लाइट ही आ नहीं जल रहा पाता है है और ऊपर मुश्किल से, डिस्प्ले और नहीं आ रहा लाइक है। तो मतलब एक दो ही सिर्फ यही आ है, पाता देख है सकते हो भाई। इतना 555 लीटर का ख़राब वीडियो फ्रिज है। डालते हैं इस भाई पर कि मेरा डिस्प्ले नहीं इतना आ रहा है और मतलब आप लाइट लोग नहीं नहीं जल रहा देखते हो है। भाई। प्लीज़ और भाई इसको मैं अभी सपोर्ट कर दिया रिपेयरिंग करो सेंटर में भाई। भेजने वाला हूँ, एक देखते हैं इसमें सब्सक्राइब और क्या एक प्रॉब्लम लाइक है। से इसको आप मैं लोगों का रिपेयरिंग कुछ करा नहीं के होने इसको वाला है लगाएंगे। भाई। प्लीज़ कर और देना भाई, इसमें इतना सपोर्ट लाइट कर वगैरह दिया नहीं जल करो रहा है, भाई बाकी हम कंप्रेसर चल जैसे रहा है, लेकिन छोटे यूट्यूबर को भी। इसमें क्या प्लीज़ बोलते हैं, भाई डिस्प्ले एक वगैरह नहीं चल रहा सब्सक्राइब और एक है। लाइक कर बाकी मैं देना भाई इसको अभी प्लीज़। रिपेयरिंग सेंटर में भेजता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। ओके, तब तक आप लोग सब्सक्राइब करो प्लीज़ भाई लोग।